प्रिस्क्रिप्शन में देख रहा था आपने दिन में 4 बार, मतलब 4 बार वो कोल्ड ड्रिप देने के लिए बच्चे के लिए कहा है। जो उसमें पैरासीटामॉल 5 ml। सुनिए मैडम, 5 ml का बच्चे का वजन कितना था पहले ये पूछा आपने? 5 साल का बच्चा। वजन कितना था उसका? बच्चे 5 साल का बच्चा है। वजन कितना था? अदनान, तो आप बता दीजिए कितना। अदनान नाम का बच्चा है, आप बताइए कितना बच्चा है। आप बताइए ना कितना वजन, आप बताइए ना डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, मैं आपसे लड़ने के लिए नहीं आया, मैं सिर्फ 9 बच्चे चुके 9 बच्चे की मासूम